आज हम बनाने जा रहे हैं बच्चों की फेवरेट डिश, जो नाम सुनते ही लगता है कि ये पोटैटो की बनी है। आज हम इसे बनाएंगे रॉ बनाना से। उस रेसिपी का नाम है स्माइलीज। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए रॉ बनाना, ब्रेड क्रम्स, चिली फ्लेक्स, चाट मसाला, ऑरिगेनो, कॉर्नफ्लोर और प्रोसेस्ड चीज। अब हम एक बाउल ले लेंगे, उसमें हम 2 रॉ बनाना ले लेंगे। मैंने ये रॉ बनाना को ग्रेट करके लिया है, तो आप भी वैसे ही लेना। अब हम इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड कर देंगे, कॉर्नफ्लोर भी 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, 1 टेबलस्पून ऑरिगेनो, 2 टेबलस्पून चाट मसाला और 1 टेबलस्पून चिली फ्लेक्स और 2 प्रोसेस्ड चीज जो हमने ग्रेट करके लिए। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके इसका एक आटा बना लेंगे। अब हम इसे अच्छे से आटा बना लेंगे। अब हमने जो आटा बनाया था उसका हम एक बॉल बना लेंगे और उसे 1 इंच तक का उसे बेल लेंगे। मैंने इसके नीचे प्लास्टिक डालकर उसे बेल लिया है। तो मेरे पास तो ये कुकिंग कटर है। अगर आपके पास ये कुकिंग कटर ना हो तो आप इसे कोई भी बॉटल या बॉटल के ढक्कन से कर सकते हैं। हमने जो कुकिंग कटर से स्माइली का शेप दिया था, अब हम उसमें और थोड़ा सा स्माइली शेप की तरह दे दें। अब हम इसको स्माइली का शेप दे दें। अब हमारी स्माइली शेप देके रेडी है, तो अब हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई के लिए हमने तेल गरम करके रखा था, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे। हम इसे डीप फ्राई करते रहेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है। तो दोस्तों, फ्रेंड्स, हमारी जैन रॉ बनाना रेसिपी स्माइलीज रेडी है। तो दोस्तों, है ना ये इजी और टेम्पटिंग रेसिपी। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक यू।